चिपको आंदोलन ने पूरे देश को बतलाया था, हवा पानी मिट्टी ही है जीवन का आधार। अगर हम सब चाहते हैं जीवित रहना, पेड़ पौधों व वन जमीनों को बचाना होगा। सुप्रभात, मैं साक्षी कक्षा 7वीं A की छात्रा आज आपके समक्ष चिपको आंदोलन के बारे में कुछ बताना चाहती हूँ। चिपको आंदोलन पर्यावरण रक्षा आंदोलन था, जिसे 1917 में उत्तराखंड के जिले चमोली में शुरू किया गया था। वहाँ के किसानों ने वृक्षों की कटाई का विरोध करने के लिए इसे किया था। वे राज्य के वन विभाग के ठेकेदारों द्वारा वृक्षों की कटाई का विरोध कर रहे थे। चिपको आंदोलन में महिलाओं की भागीदारी आंदोलन का एक बहुत ही बड़ा पहलू था। ग्रामीणों ने वृक्षों को बचाने के लिए अहिंसक विरोध किया। उन्होंने पेड़ को बचाने के लिए उससे चिपक कर उसे गले से लगा लिया।